بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب زدني علما اللهم رب زدني علما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن الله لا يغشر ما بقوم حتى يغشروا ما بأنفسهم. واجب الاحترام سامعین محترم، اللہ رب العزت دی حمد و ثنا دے بعد درود و سلام آقا دو جہاں امام الحرمین امام الانبیاء امام القبلتین امامنا فی الدنیا امامنا فی الاخرہ میرے اور تہاڈے دلان دی بہار آمیناں دے لال پیکر حسن و جمال سید السکلین شفیع المذنبین امامنا فی الدنیا امامنا فی الاخرہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے واسطے عزیز ساتھیو صاحبو دوستو بھائیو بزرگو پردہ اندر سننے والی معززات مکرمات پردہ نشیر روحانی ماں اور بہنوں، اللہ باغ دے حضور دعائے اللہ میری حاضری
ਤੁਹਾਡੀ ਸਭਨਾ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਆਵਰੀ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਮਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ। ਦੁਆ ਫਰਮਾਨਾ ਸਫ਼ਰ ਬੜਾ ਹੀ ਤਵੀਲ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਆਇਆ, ਤਬੀਅਤ ਵੀ ਕੁਛ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਤੋ ਦੁਆ ਫਰਮਾਨਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਮੇਰੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਮਕਬੂਲ ਓ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਮੇਰਾ ਸ਼ਰ੍ਹ ਸਦਰ ਫਰਮਾਏ। ਅਜ਼ੀਜ਼ ਸਾਥੀਓ, ਭਾਈਓ, ਦੋਸਤੋ, ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਇਸ ਦੌਰ ਅੰਦਰ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ। ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਘਰੇਲੂ ਮਾਮਲਾਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਤੋ ਕੋਈ ਦੁਨਿਆਵੀ ਮਾਮਲਾਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਕੋਈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਤੋ ਕੁਛ ਔਲਾਦ ਦੇ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਹੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ। ਈਕੋ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਜਿਹੜੀ ਈਕੋ ਹੈ ਨਾ ਆਵਾਜ਼ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਉਂਦੀ, ਇਸਕੋ ਬੰਦ ਕਰੋ। ਔਲਾਦ ਦੇ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਹੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਵੀ ਮੈਂ ਬੜੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵੇਖੇ ਨੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ, ਕੁਛ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਵੇਖਣਾ ਇਹ ਵੇ ਕੋਈ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਸਿਗਰਟ ਨੂੰ ਸੂਟਾ ਲਗਾ ਕੇ ਦੂਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਬੰਦ ਕਮਰੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਕਰਕੇ ਕੰਨਾਂ ਅੰਦਰ ਲੁਪੀਆਂ ਲਗਾ ਕੇ ਗਾਣੇ ਸੁਣ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ, ਇਹ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬਲਕਿ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖਾਂ ਅੰਦਰ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਨਾਫਰਮਾਨੀ ਕਰਿਆ, ਬਲਕਿ ਦੁੱਖ ਉਦੋਂ ਹੀ ਦੂਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਰੱਖਿਆ ਜੇ, ਦੁੱਖ ਉਦੋਂ ਹੀ ਦੂਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸਾਂ ਕੁਰਾਨੋ ਸੁਨਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਾਂਗੇ, ਤੋ ਜਿਹੜੇ ਦੁੱਖ ਜਨਾਬ ਸਾਨੂੰ ਆ ਜਾਣ ਤੇ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਹੋਣਾ ਜੇ। ਵਗਰਨਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿ ਮੈਂ ਕੁਛ ਕਰਾਂ ਹੀ ਨਾ ਤੋ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖ ਵੀ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਣ, ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮਕਾਮ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਿਲਾਵਤ ਕੀਤਾ ਇਹ ਸੂਰਤ ਰਾਹ ਦੇ 13ਵਾਂ ਪਾਰਾ ਤੇ ਐਤ ਨੰਬਰ 11, ਮਜ਼ੀਦ ਤਫਸੀਲ ਨਾਲ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਇਸ ਦਾ ਮੁਤਾਲਾ ਕਰ ਲਿਆ ਜੇ, ਵਕਤ ਬੜਾ ਹੀ ਕਮ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਚੰਦ ਮਾਰੂਜ਼ਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਉਹ ਅਮਲ ਦੱਸਣੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਾਡੇ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਕਰ ਦੇਗਾ। ਕਿਉਂ ਜੀ, ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਣ? ਦੁਆ ਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਦੁਖੀ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਫਿਰ ਕਹਿ ਦੇ। ਔਰ ਦੁਆ ਕਰੋ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਔਲਾਦਾਂ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਪਿਆਂ ਦੀਆਂ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਦਿਓ, ਇਨੱਲਾਹ ਲਾ ਯੁਗਜ਼ਿਰੁ ਮਾ ਬਿਕੌਮਿਨ
हत्ता युगज़रु मा बे अनफुसेहिम। अल्लाह पाक उस कौम दे हालात चेंज नहीं करदा जेड़े खुद अपने हालात चेंज ना करना चाहन। अल्लाह पाक भी उन्हां दे हालात तब्दील कर दे जेड़े कोशिश कर दे ने साडे हालात चेंज हो जान। बंदा कुछ करे भी ना जनाब सुता रहे, जनाब कह मैं अमीर भी रातों रात हो जा ते जनाब मेरे दुख भी दूर हो जान ते कुछ करा ही ना, ये अल्लाह पाक दा असूल नहीं जे। अल्लाह पाक दा कानून की है इन अल्लाह ला युगज़रु मा बिकौमिन हत्ता युगज़रु मा बिअन्फुसिहिम। अल्लाह पाक उना दे हालात चेंज ते तब्दील कर दाए जेड़े अपने हालात खुद चेंज करन। एक दिन आओ गौर कर दे जाया जे, एक दिन प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद नबी पाक दा नाम आए खुल के दुरूद पढ़ना। प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल सहाबी आए ते आगे अर्ज करदा है सोने महबूबा बड़ा दुखी आ, कोई ऐसा इलाज दस दे हो जिदी वजह नाल मेरे ना दुखी दूर हो जान। अल्लाहु अकबर कबीरा। ओए कदे गौर कीता जे तुसा ते मैं ए जरूर मौलवी साहब कोल आके मसला पूछ दे आ, हजरत जी कोई ऐसा वजीफा दसो रातों रात अमीर हो जाइए, कोई ऐसा अमल दसो जनाब ए साड़ी जेब अंदरों पैसे मुक्कन ही ना, हजरत जी कोई ऐसा तवीज दे दियो मैं बटुए अंदर रख ला ते पैसे बटुए च खत्म ही ना हो, परस मेरा पैसे नाल भरिया ही रहे। ओ तैनू मैनू ते ए वे ना पैसे हो जान जनाब, दौलतां दे अंबार लग जान। आ वेख सहाबी नबी पाक तू की सवाल कर रहे हैं। प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते सामने अर्ज कर दे सोने महबूबा मैं बड़ा दुखी हाँ, मेरे दुखां दा इलाज ही दस दियो। आका फरमांदे ने ए उकबा वब की अला खती आती का, फिर कह दियो ए प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी मैनू दुखां दा इलाज दस दियो। आका ने की दसे है, ओ मेरे प्यारे सहाबी अपने गुनावां नू याद करके रोया कर, ओ अपने गुनावां नू सामने रख लिया कर, ए रात दियां तरीखियां च बैठ जाया कर ते अल्लाह पाक दे सामने गिड़गिड़ाया कर, अपने गुनावां नू याद करके रोएगा। अल्लाह पाक तेरे सारे जिंदगी दे दुख भी दूर कर देंगे। और लोगो अल्लाह पाक दे सामने रोना ए बहुत बड़ी नेमत है। और कदे चौधरियां दे सामने जाके रोंदे जे, कदे वजीरे आजम ते एमपीए ते एमएनए दे सामने जाके रोंदे जे, लेकिन इन्हां दे सामने रोना मुल कदे भी नहीं जे पांदा। आओ जे अगर चाहते हो तो रोना मुल पा जाए तो दुख दूर हो जाए ते जेड़ा नुस्खा प्यारे पैगंबर ने दसे है इसते गौर करो इसते अमल करो। अल्लाह पाक दे सामने रोना बड़ा प्यारा अमल जे। अलोगो अल्लाह दे प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लम यु जेड़ा बंदा ए अल्लाह दे सामने रुंदे अल्लाह पाक ओनू दिन कयामत दे अजाब ही नहीं देगा। ओए पसरूर दे इलाके दे नौजवाना सियालकोट तो आने वाले प्यारे दोस्ता गौर कर दे जाना, ए जनाब कदे अलग रात अंदर बैठ के या अल्लाह दे
घर दे अंदर आके एकया कर ते जनाब अलहदगी दे अंदर ए मापियां नू भी ना पता होए तेरी औलाद नू भी ना पता होए तेरे वालिदैन नू भी ना पता होए तेरियां भैणां नू भी ना पता होए तेरी बीवी नू भी ना पता होए बंद कमरे अंदर बह जाया कर कुंडी लगा लिया कर अल्लाह पाक आंदे ने ओ मेरे बंदे आम अपने चेहरे नू आंसुआं नाल गुसल दे के ते वेख मैं तेरे चेहरे अंदर रोशनियां ते नूर आता कर देंगा मैं तेरे घर बार ते कारोबार अंदर बरकतां दे अंबारी लगा देंगा मैं आखर दे सारे दुख दूर कर देंगा आका की फरमांदे ने जेड़ा बंदा अल्लाह दा जिक्र करदा वारा जुलुन जकर अल्लाह खालियन फवाजत ऐना जेड़ा अल्लाह दा जिक्र करदियां रो पैंदा है दिन कयामत दे अल्लाह ऐसे बंदे नू अपने अरश दे नीचे जगह अता फरमा देंगे कह दियो सुभान अल्लाह ते जनाब किते मेरे आका अलैहि सलात व सलाम फरमांदे ने लैया ले जन्नार मिम्बका मिन खशियतिल्लाह जेड़ा बंदा अल्लाह दे सामने रुंदा ओ लोगो जिमें एक निकलिया होया दूध थना चो वापस नहीं जा सकदा इसे तरह या चला जांदा क्यों जी निकलिया दूध वापस चला जांदा उची बोल के दसो नहीं ना जा सकदा जे अगर दूध वापस निकलिया होया थना चू नहीं जा सकदा ते आका फरमांदे ने जेड़ा बंदा अल्लाह दे डर कोलो अपनी अखां दे अंदरों आंसू बहांदा है ते जनाब अल्लाह दे प्यारे पैगंबर ने फरमाया अल्लाह इस बंदे नू भी जहन्नम अंदर कदे भी दाखल नहीं करनगे जिवें थना अंदर दूध वापस नहीं जा सकता इसे तरह ए बंदा जहन्नम अंदर भी बोलो जहन्नम अंदर भी नहीं जा सकदा इस वास्ते मेरे भाई अल्लाह दे घर चा जाया कर जिथे मौका मिल जाए अल्लाह दे सामने हाथ उठा लिया कर ते क्या कर अल्लाह बुए अपने ते बह के रो लैन दे मेरे दुखां दा इलाज अज हो लैन दे रज रज अज मैनू रो लैन दे ठीक तेरे बुए मैं सजदा ही जेड़ा सजदा तैनू सजदा ओ मेरा सजदा ही अल्लाह बुए अपने दे विच बह के रो लैन दे किथे मैं जावां रब नू कहा कर किथे मैं जावां तेरा बुआ छड के मेरे खाल काला अमल ना महिंजुआ थी दो लैन दे कौन मेरा तेरे बिना मेरे सच्चे मालका आज हिंजुआ दी लड़ी मैनू परो लैन दे आज रज रज मैनू रो लैन दे अल्लाह बुए अपने दे विच बह के रो लैन दे हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अनु फरमांदे ने और लोगो अल्लाह दे सामने रोया करो अगर रोना आए रोन वाला मुंह ही कर लिया करो अल्लाह पाक फरमांदे ने मेरे सामने रोएगा मैं तेरे जिंदगी दे दुख भी दूर कर देंगा जहन्नम दे आग भी
हराम कर देंगा। पता ए चलिया सब तो पहला दुखां दा इलाज अल्लाह दे सामने रोना है। आओ नंबर दो नोट कर दे जाया जे वक्त कम है मौजू तवील है ते जनाब मेरा सफर भी बड़ा लंबा सी तबीयत भी मेरी बड़ी अलील है तवज्जो करना। नंबर दो ए जनाब साढ़े दुखां दा इलाज की है अगर चाहते हो साढ़े दुख दूर हो जा। नंबर दो की है गौर कर दे जाया जे मैं पूछ भी सकदा इस वास्ते तवज्जो सैड ते नहीं करने जनाब अपनी तवज्जो नू दिलो दिमाग नू मेरी जबान दे नाल टच रखना है। नंबर दो दुखां दा इलाज आओ अल्लाह दे कुरान तो पुछदे आ। अल्लाह पाक अपना कुरान अपने प्यारे नबी ते नाजल फरमा रहे है या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाम। अल्लाह पाक फरमांदे ने ओ ईमान दा दावा करने वालो जदों तुहानू कोई दुख पहुंचदे जनाब कोई परेशानी पहुंचदी है नमाज पढ़ के मेरे तू मदद मंगया करो। क्यों जी नमाज पढ़नी चाहिए है ना। नमाज अल्लाह पाक वे हुक्म कुरान अंदर फरमा रहे ने। अल्लाह पाक कुरान दे अंदर कमो पेश 750 मरतबा नमाज दा हुक्म दिता है। ओए मुसलमानो ओ ईमान दा दावा करने वालो ओ नबी दे उम्मतियो नमाज पढ़िया करो ते जेड़ा बंदा नमाज पढ़ेगा अल्लाह पाक फरमा रहे ने नमाज दे जरिए मेरे तुम मदद तलब करो। आओ गौर करे आजे जनाबे अब्दुल्ला इब्ने अब्बास कौ रजी अल्लाह ताला अन्हुमा ए जनाब सफर ते जा रहे ने ए सफर ते जा रहे ने इन्हां नू पता चलिया ओ इब्ने अब्बास तुहाडा भाई फौत हो गया। ओ मेरे भाईओ पता जे ना भाई भाइयां दियां बाहां हुंदियां ने आंदे ने भाई मर जान ते जनाब भाइयां दियां कंडां ही खाली हो जांदियां ने। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास आंदे ने मैनू ए खबर पहुंची मेरा भाई फौत हो गया मैनू गम इतना ज्यादा आया मेरी कमर ही टूट गई। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास आंदे ने मैं सवारी तू नीचे उतरिया वुजू कीता ते दो रकता नमाज दिया पढ़िया ने ते जदू मैं नमाज पढ़ीए अल्लाह पाक ने मेरा दुख ही सारा खत्म ही कर दिता। कह दे सुभान अल्लाह। नमाज दे जरिए अल्लाह पाक फरमा रहे ने या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाम इन्नल्लाहा मअस्सबरीन। जेने तांगा तैनो जन्नत च वड़न दिया कर ले फिकरा पंज नमाजा पढ़न दिया। फजर दे बारे सोने ने फरमाया है मुनाफक जो मस्जिद नहीं आया। ओ कर लो तैयारी डुबी दुनिया च तरन दिया जेने तांग तैनु जन्न च वड़न दिया कर ले फिकरा पंज नमाजा पढ़न दिया। नींद प्यारी नहीं है बिस्तर छोड़ मियां मोमना दी सफ विच दिल नू छोड़ मियां मोमना दी सफ विच दिल नू जोड़ मियां जिने खैशां दी ने इस्लाम ते मरण दियां जिने तांगा तैनू जन्नत च वड़न दियां कर ले फिकरा पंज नमाजा पढ़न दिया। ओ मेरे भाई मेरे बरादर अल्लाह पाक कुरान अंदर फरमा रहे ने नंबर तीन दुखां दा इलाज की है। अल्लाह कुरान अंदर फरमा रहे ने आमनुस्ताइनु बिस्सब्र वस्सलाम
कह दियो फिर कह दियो एक बारी सुभान अल्लाह कहिए जन्नत च एक दरख्त लग जाए फिर कह दियो अल्लाह पाक फरमांदे ने इन अल्लाह मा साबिरीन ओ ईमान वाले ओ सबर दे जरिए मेरे तू मदद तलब करो पता चले आ सबर भी दुखां दा इलाज ओ मेरे भाई मेरे बरादर जिंदगी दे अंदर हेर फेर हुंदा ही रहंदा है जनाब कदे वादे दे ना जांदे ने कदे माड़े कदे चंगे क्यों जी जिंदगी च हेर फेर हुंदा रहंदा है ना कदे अजमैशां कदे पुत्र फोत हो गया कदे धी फोत हो गई कदे बीवी होगी जनाब कदे वालिद साहब फौत हो गए कदे कोई जिंदगी जे दुख आंदे रहंदे ने क्या कदे ऐसा सोचया जदों दुख आ जांदा है दुख दे आन तो बाद करना की है जनाब अगर इस कानून दे मुताबिक चलांगे ते साडा जेड़ा दुख खत्म हो जाएगा वगरना दुख दे अंदर इजाफा होएगा आओ जरा कुरान ते गौर करिए ए जनाब अल्लाह पाक फरमा रहे ने ईमान वाले हो जदों सबर करोगे अल्लाह तुहाडे नाल भी होएगा ते तुहाडे दुख दूर भी कर देगा जनाब उम्मे अम्मा जी उम्मे सलमा कौर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ए जनाब इन्हां दा पहला खामन अबू सलमा फौत हो गया ए जिंदगी इन्हां दी हदूरी हो गई है इन्हां दा पहला खामन फौत होया ए जनाब अम्मा जी उम्मे सलमा आंदियां ने जदों अबू सलमा फौत होया मैनू बड़ा ही दुख पहुंचया एक ते जवानी है ते जनाब दूसरी तरफ औलाद है अगर दूसरी शादी करांगी ते बच्चियां दा की बनेगा अगर शादी नहीं करांगी इल्जाम ते तानियां दा डर है इस वास्ते मेरा की बनेगा बड़ी परेशान है बड़ी गमजदा है एक दिन प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद अलैहि सलातु व सलाम इन्ना कुल तशरीफ ले आए आका फरमांदे ने नी उम्मे सलमा तेरा खावन फौत हो गया है इस गल दे अंदर शक नहीं है अम्मा जी उम्मे सलमा रोन लग गया आंदियां ने सोने महबूबा उम्र भी जवानी वाली है बच्चे भी ने अगर शादी दूसरी करांगी दूसरा खामद पता नहीं बच्चियां दा ख्याल करेगा के नहीं करेगा सोने महबूबा अगर नहीं करांगी ते जनाब जवानी च तानियां दा डर आका फरमांदे ने नी उम्मे सलमा मैं तैनू एक वजीफा दसदा ए वजीफा करिया कर अल्लाह पाक तेरे सारे दे सारे दुख दूर कर दे आका अलैहि सलातु व सलाम फरमांदे ने उम्मे सलमा अल्फाज पढ़िया कर अल्लाहुम्मा जुरनी फी मुसीबती वखलुफ ली खैरम मिनहा उम्मे सलमा ए अल्फाज के हकर के अल्लाह मैनू जेड़ी मुसीबत पहुंची है मैनू एदा अजर अता फरमा दे ते अबू सलमा नालों बेहतर कोई खावन अता कर दे अम्मा जी उम्मे सलमा आंदियां ने ए अल्लाह दे नबी जी ए गल ते ठीक है अल्लाह मेरे सदमे अंदर मैनू सबर देवे ते अजर देवे सोने महबूबा अबू सलमा नालों बेहतर कौन हो सकता है और लोगों पता ए चले आए अबू सलमा अम्मा जी उम्मे सलमा नाल बड़ा बेहतर अंदाज कर दे सन इन्हां दा बड़ा ख्याल कर दे सन और लोगों गल गल ते अपनिया बीवियां नूं ना डांटिया करो गल गल ते इन्हां परदेसना नूं परेशान ना करिया करो ए ते वेखिया करो तुहाडी खातर ए किन्ना कुछ छोड़ के आ गईयां ने कदे जनाब मापिया नूं छोड़ के आ गईयां ने किते जनाब
अपने गहले ते महले दियां सहेलियां नूं छोड़ के आ गईयां ने, कदे अपनियां भैणां ते वीरियां नूं छोड़ के आ गईयां ने। इस वास्ते नौजवाना पता ए चलिया अबू सलमा बीवी नाल बड़ा ही अच्छा अंदाज इख्तियार करदे सन। इस वास्ते अम्मा जी उम्मे सलमा आंदियां ने, सोनिया महबूबा अबू सलमा नालू बेहतर कौन हो सकदा है? ते अल्लाह दे प्यारे पैगंबर फरमांदे ने, अबू सलमा पढ़िया कर, अल्लाह कोई बेहतर तेरे नाल कर देगा। अम्मा जी उम्मे सलमा आंदियां ने, मैं ए पढ़दी रही पढ़दी रही, ए अल्फाज पढ़दी रही, इधर इद्दत दे अजाम भी गुजर गए ने, इधर आका अली सलातु वसलाम तशरीफ लै करके आए ने। आका फरमांदे ने, नी उम्मे सलमा मैनू अल्लाह पाक ने आर्डर फरमाया ही है, ए मेरे नबी जाके उम्मे सलमा नल निकाह कर लो। अल्लाहु अकबर कबीरा। अलोगो अम्मा जी उम्मे सलमान दियां ने, मैनू उदों पता चलिया अल्लाह पाक ने मेरी इस दुआ दी की कदर कीती है, अल्लाह पाक ने इस दुआ दा की मुल पाया। मैं समझदी सां अबू सलमा नालों बेहतर कोई नहीं, मैं सबर करके ये अल्फाज पढ़दी रही, अल्लाहुम्मा जुरनी फी मुसीबती वखलुफली खैरम मिनहा। अल्लाह पाक ने इस दुआ दी वजह नाल अबू सलमा नालों बेहतर खामन जनाबे मुहम्मद अता फरमा दिते ने। ओए अल्लाह पाक कुरान अंदर फरमा रहे ने, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्ताइनु बिसबर वस्सलाम इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। सबर भी दुखां दा इलाज है। नंबर चार, दुरूद भी दुखां दा इलाज है। अल्लाह दे प्यारे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते अल्लाह कुरान नाज़िल फरमा रहे ने, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। ओ मेरे नबी जी, ए मैं भी तुहाडे ते रहमतां करदां, मेरे जेड़े फरिश्ते ने ओ भी दुरूद पढ़दे ने। मोमना नूं भी कह दिओ तुहाडे ते दुरूद पढ़िया करन। ते जिस वक्त ये आयतां नाजल होईयां ना, गौर करिया जे, तवज्जो करिया जे, अल्लाह दे प्यारे पैगंबर जनाबे मुहम्मद कह दे हो यार, उच्ची कह दे, नबी पाक दा नाम आए खुल के दुरूद पढ़िया करो, क्योंकि दुरूद है ना जेड़ा, ए जनाब नबी पाक दे एक दफा पढ़ांगे। आओ मैं तुहानू दसना चाहना, जदू एक दफा नबी पाक ते दुरूद पढ़िया जाएगा, अल्लाह पाक 10 गुना मुआफ फरमानगे, 10 दर्जे बुलंद करनगे, अल्लाह पाक 10 नेकियां अता फरमानगे और 10 रहमतां दा नुज़ूल फरमानगे। जनाब दुरूद एक बारी पढ़िया फजीलता 40 लब जानी है। हुण ते कह दिओ सुभान अल्लाह। ते अल्लाह पाक फरमा रहे ने, मेरे नबी जी ईमानदारां नूं कह दिओ तुहाडे ते दुरूद पढ़िया करन। हज़रत उबैय रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो नबी अली सलातु सलाम दी खिदमत अंदर हाजिर होए, सोनिया महबूबा ओ यारो उबैय बिन काब कौन ने? तवज्जो करे आजे। एक दिन नबी अली सलातु सलाम ने फरमाया, ओ उबैय ए कुरानी मैनू पढ़ के सुना दे। उबैय दियां अखां अंदरों आंसू आ गए ने। अर्ज़
करते ने सोने महबूबा कुरान तुहाडे ते नाजल होए ते सुनाए उबई बिन कहाव ते आका फरमांदे ने उबई मैं अपने कोलो गल नहीं कर रहा बल्कि मैनू अरशा तो रब ने पैगाम भेजे है उबई नू कहो कुरान दी तिलावत करे मेरे नबी तुसामी उबई तू कुरान सुनो ते अरशा ते बह के मैं भी कुरान सुनांगा हजरत उबई खिदमत आका अली सलातु सलाम दी दे अंदर हाजर होए आगे अर्ज कर दे ने सोने महबूबा हुक्म आ गया दुरूद पढ़न दा अगर मैं एक दिन दे अंदर चार घंटे अल्लाह दे जिक्र वास्ते वकफ कीते ने सोने महबूबा किन्ना को दुरूद पढ़िया करा आका अली सलातु सलाम ने फरमाया फिर उबई आप आंदे ने सोने चार घंटियां दे अंदरों यानी चौथा हिस्सा तुहाडे ते दुरूद पढ़ लिया करा ते जेड़े बाकी तीन हिस्से ने ए अल्लाह दियां तरीफां ते जिक्र कर लिया करा अल्लाह दे सामने दुआवां कर लिया करा फिर ठीक है गौर करिया जे आका फरमांदे ने वा इन जिता अगर तू ज्यादा कर लै तेरा फायदा है फिर जनाब उबई अर्ज कर देने सोने महबूबा मेरी दुआ दा जेड़ा दुरानी है अद्धा हिस्सा तुहाडे ते दुरूद पड़ी जाया करा ते अद्धा हिस्सा अल्लाह दे सामने मुनाजात रखी जाया करा आका फरमांदे ने वा इन जिता अगर ज्यादा कर ले तेरा ही फायदा है फिर ए अर्ज कर दे सोने महबूबा तीन हिस्से तुहाडे ते दुरूद पढ़ा ते एक हिस्सा ए तो ए अपनिया इल्तजामा ते दुआवा रब दे सामने रखा आका फरमांदे ने ए उबैया अगर ज्यादा कर लवे तेरा फायदा है ए आंदा सोनिया महबूबा फिर मैं इंजी ना कर लिया करा तुहाडे ते दुरूद ही पढ़दा रहा करा ते आका फरमांदे ने अगर मेरे ते दुरूद पढ़दा रहेगा अल्लाह पाक तेरे दुख भी दूर कर देगा ते तेरे गुनाह भी माफ कर देगा बिन मंगे हो सब कुछ अता कर देगा उची कह दे अल्लाहु अकबर कबीर अजे भी कोई आके असा दुरूद नहीं पढ़ दे मौलाना मुहम्मद हुसैन शेखुपुरी को रहमतुल्लाह अलैह क्या कर दे सन साडा नबी इमाम इमाम दा मीम वसे दुरूद सलाम दा कह दियो साडा नबी इमाम इमामां दा मीम वसे दुरूद सलामां दा ओ मैं गुलाम उनां दे गुलामां दा जिदे सर शफकत दा सेहरा है ओ एथू नजर बचा के टुर चलिए साडा अगे सफर लंबेरा है ओ पता चलिया दुरूद भी दुखां दा इलाज आओ अगली बात सुन लो जनाब दुखां दा इलाज दुआ भी दुखां दा इलाज अल्लाह दे प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अहले बैत नू जमा फरमाया आका फरमांदे ने ओ मेरे अहले बैत दे नौजवानो ओ मेरी ओ बेटियो ओ मेरे घर दे अफराद गौर करे आजे अगर जदू तुहानू कोई दुख पहुंचे ए अल्फाज पढ़िया करो अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिक बिही शैया किते अल्लाह दे प्यारे पैगंबर हजरत अली नू फरमा रहे ने अली जदू तैनू दुख आए अल्फाज क्या कर ला इलाहा इल्लल्लाह हलीमुल करीम सुभान अल्लाह व रब्बुल अर्शिल अजीम वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन
کتے اللہ دے پیارے پیغمبر نو خود جدوں دکھاندا ہے اے الفاظ پڑھدے نے یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. ایک دن ادھی رات دا وقت ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے گھر دے اندر ایک بی بی آئی, ان دروازہ کھٹکھٹا دیتا ہے. اما جی ایسا آندیاں نے پتہ نہیں اے کون ہے. نبی بھی اللہ دے نبی میرے سر دے تاج آرام فرما رہے سن, دن بھی لوگاں دے سامنے اے دن بھی لوگاں نو تبلیغ کر دینے تے لوگاں نو مسائل دس دینے. میرا سر دا تاج تھکے ہوئے سن تے رات نو کنے آ کے ساڈا دروازہ کھٹکھٹا ہے. اے اما جی ایسا پوچھ دیاں نے کون ساڈا دروازہ پیا کھٹکھٹاندا ہے تے ماں جی امے کھولا. اے جناب ماں جی کھولا بول دیاں نے, ایسا دروازہ کھول دے میں بڑی دکھیاری ہو کے آ گئی ہو. ایسا میریاں تے جوانیاں ہی رول گئیاں, ایسا میرے تے بچے ہی رول گئے, میں کی کراں گی میرا کی بنے گا. ایسا نے دروازہ کھولیا رضی اللہ تعالی عنہا. ماں جی کھولا آندیاں نے نبی پاک نو جگہ دیو, ادھر میرے آقا آرام فرما رہے نے. اللہ نے عرشاں تو جبریل نو بھیجیا, او جبریل جا کے میرے نبی نو جگا دے. اے تواڈے دروازے تے ایک دکھیاری بی بی آئی ہے, پریشان بی بی آئی ہے, او دا مسئلہ حل کرو, اونوں مسئلہ دسو. میرے نبی جاگ پیندے نے, آقا فرماندے نے کھولا کی گل ہے, بڑی پریشان پئی لگ دی ہے. اے عرض کر دیے سونیا محبوبا میری تے جوانی رول گئی, میرے تے بچے رول گئے, سونیا میں کی کراں گی, میں کدھر جاواں گی, میرے خاوند نے مینوں ماں کہہ چھڑیا. آقا فرماندے نے کھولا قانون تے پرانا ہی ہے, اجے تے نواں حکم نازل ہی نہیں ہویا. ماں جی کھولا آندیاں نے سونیا پھر میرا کی بنے گا. اے تو اٹھی جناب دروازے تے جاندی ہے, میرے نبی دا جیڑا گھر ہے گھر دی دیوار دے نال ٹیک لگاندی ہے تے اللہ نال کال ملا لیندی ہے. اللہ پاک وی تے فرماندے نے آ جا منگ لے جو کچھ چاہنا ہے, میں تیرا رب ہاں کیوں شرمانا ہے, در خیران تے کیوں جانا ہے. کولا الہ اللہ ہاتھ خالی آوے جولی بھر دیواں, تینو مال اولاد تے زر دیواں, تیری ہر مشکل حل کر دیواں. کولا الہ اللہ کولا الہ اللہ. ماں جی کھولا اللہ دے سامنے دعاواں کر رہی ہے. اماں جی ایسا آندیاں نے مینوں نہیں پتا چلیا کھولا کی کہہ رہی ہے, ایدی آواز میرے تک نہیں پہنچی. اللہ نے عرشاں تے بہ کے سن لیے, اللہ نے فوری قرآن نازل فرما دیتا ہے. قد سمی اللہ قول اللتی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما ان اللہ سمیع بصیر. اما جی کھولا نو آقا فرماندے نے اے کھولا اللہ پاک نے کالا قانون ختم کر دیتا ہے, تیرے دکھاں دا علاج ہی کر دیتا ہے.
लोगो अल्लाह दे सामने गिड़गिड़ा के वेखिया ते करो, कदे अल्लाह दे सामने अपने पेशानी रख के ते वेखिया कर, फिर वेखी अल्लाह तेरे सजदियां दा किवें मुल पांदे ने। इस वास्ते साहिबे दिल की कह रहे है, ओ जेड़ी अख जगराते घट दी नहीं, सर सजदे अत्रू सट दी नहीं, ऐसी अख नू जरा समझा दे तू, दिल कुदूसियां दे तड़पा दे तू, और जदू डिगदा ए सर जमीन उते रगड़ पैंदी ए अर्श बरी उते, और फरिश्ते लिख लैन अजर मुबीन उते तेरी पाक जबीन झुकाने नू। इंज के आकर अल्लाह दे दे दीदार दीवाने नू, पा दे खैर इस परवाने नू। ओए अल्लाह नू बुला के ते वेख, अल्लाह तू मंग के ते वेख, अल्लाह आखरे ने ओ मेरे बंदिया तू अगर मेरे तू मंगे मैं अता ना करा ते मैनू रब्बी ना कहना। ओ लोग मोड़ देंदे जे अरशां वाला सखी रब नीचे मोड़दा। अल्लाहु अकबर कबीरा मां खोला ने अल्लाह दे सामने ये दुआवां कीतियां, अल्लाह पाक ने सारे दुखी दूर कर दिते। लोग दुआ भी दुखां दा इलाज है ते कुरान भी दुखां दा इलाज है। आओ अल्लाह दे कुरान ते गौर करया जे, अल्लाह पाक फरमांदे ने अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। फिर कह दियो अल्लाह पाक फरमा रहे ने कुरान ए मेरा जिक्र है ते मेरा जिक्र जदों करोगे तुहाडे दिलां नू सुकून मिल जाएगा। आ वेख्या जे जनाब अल्लाह दा जिक्र किड्डा प्यारा अल्लाह दा जिक्र है। जदों अल्लाह दा जिक्र समुंदर दियां तैवां दे अंदर कीता जांदा है, अल्लाह दा कुरान समुंदर दे अंधेरियां च पढ़िया जांदा है, अल्लाह पाक मुश्किलां दा हल कर देंदे जे। गौर करिया जे, तवज्जो करिया जे, गल मैं मुकान लगा जनाबे यूनस अलैहि सलातु वस्सलाम इस तरह जा रहे ने, अल्लाह पाक कुरान अंदर फरमा रहे ने वज़न्नूनी इज़ाहब मुगाज़िबन फज़न्ना अल्लन नकदिरा अलैहि फनादा फिज़ुलुमात अल्लाहुमा इला इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। ए यूनस जा रहे ने कश्ती ते सवार होए ने, कश्ती जनाब डुबन लग गई, कुर्रा डाले आ गया, जनाबे यूनस दा नाम निकलिया, कश्ती वाले ने जनाबे यूनस नू चुकिया, कश्ती तू जनाब पानी अंदर फेंक दिता है ते कश्ती जेड़ी डुब रही सी ओ तरन लग गई है। ओ की ए तू सबक मिलिया, अल्लाह बाजू कोई मारदा नहीं है, कोई डुबियां बेड़ियां तार दा नहीं है, सब नबी वली लचार नी एक दिन मर जाना। अल्लाह बाज ना गैर पुकार ते एथे नहीं रहना। नबी यूनस अलैहि सलातु वसलाम जनाब जदू इन्हां नू समंदर अंदर सुट दिता गया, एक जनाब बहुत बड़ी मछली है मुंह इस तरह खोल के फिर रही, नबी यूनस दे पेट दे अंदर चले गए ने, ते जिस वक्त पेट अंदर गए ते मछली नू अल्लाह पाक ने हुक्म फरमाया ए मछली तेरी खुराक नहीं बल्कि मेरे नबी वास्ते तेरा पेट जेल खाना है। नबी यूनस मछली दे पेट दे अंदर किन्नू पे पुकार रहे ने, गौर करे आजे एक मछली दे पेट दा अंधेरा, नंबर दो
रात दियां तरीखियां दा अंधेरा, नंबर तीन पानी दियां तैवां दा अंधेरा। हलो गो नबी यूनस, बाज आंदे ने तीन दिन ए वजीफा कीता, बाज आंदे ने सत दिन कीता, बाज आंदे ने 41 दिन ए वजीफा पूरा होया। ते नबी यूनस की पढ़ रहे ने, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। नबी यूनस दा वजीफा भी पूरा हो गया, ते अल्लाह फरमांदे ने फनजैनाहु मिनल गमी, असा नबी यूनस दे सारे गमी दूर कर दिते। पता चलिया अल्लाह दा कुरान भी एवी दिल है, दुखां दा इलाज है। आओ आखरी बात करना चाहना, दो चार साथी आए ने, इन्हां दे पल्ले भी कुछ बात पाना चाहना वा। अल्लाह दे प्यारे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसनद अहमद अंदर ए हदीस आंदी है, आका ने फरमाया मन अरादा अंतुस्तजाबा दावतु हो व अंतुक शफा अनकुर बातो हो फल युफर्रज अन मुहसिरिन। अगर चाहने तेरियां दुआवां कबूल होन, अगर चाहने तेरे दुख दूर हो जान, ते लोगां दियां परेशानियां दूर करया कर, ओए अपनियां भैनां दियां परेशानियां दूर करया कर, अपनियां बेटियां दियां परेशानियां दूर करया कर। खुद ते जनाब बड़े अच्छे अच्छे खाने खा के सोने, कदे उन्हां नुमानियां दा भी सोचिया कर जेड़ी सब कुछ दे करके तैनू चलिया गईया, जिन्हां नू सिर्फ चीज दा समान दे के ए बाप दी विरासत फार कर दिता गया है। कदे उन्हां दे घर अंदर भी आटा दाना पहुंचा दिया कर, जदू तू आका फरमांदे ने भैणां दा ख्याल करेगा, ए जनाब भाई गरीबां दा ख्याल करेगा, ए गरीब रिश्तेदारां दा ख्याल करेगा। अल्लाह पाक तेरे सारे दे सारे दुख दूर कर देगा। अल्लाहु अकबर कबीरा। इमाम अहमद बिन हंबल ने एक वाकया नकल कीता, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अनहो इस हदीस दे रावी ने, एक दिन नबी अली सलातु सलाम दे कोल ए जनाब एक सहाबी आया, आके अर्ज कर दे सोनिया महबूबा जान दे जे ना जेड़ा फलां बाग है मेरा बाग है, इस बाग दे अंदर एक सिर्फ बूट खजूरां दा एक ही दरख्त है, ए फला आदमी दे। सोनिया महबूबा ए जदों साडे बाग दे अंदर आंदा है, एदा एक ही दरख्त है एक ही बूटा खजूर आंदा है। सोनिया मेरी बीवी भी परेशान है, मेरे बच्चियां नूं भी बड़ी तकलीफ होंदी है, पर्दे दा मसला है, चूंकि साडे वास्ते सोनिया बड़ी परेशानी है। आका अलैहि सलातु सलाम ने फरमाया, इस बंदे नूं बुलाया गया, आका फरमांदे ने आती हाय इशाहु बिनखलातिन फिल जन्ना, ओ अल्लाह देया बंदिया आ जेड़ा एक खजूर दा दरख्त है फला मेरे सहाबी नूं हिबा कर दे, अल्लाह पाक तैनूं जन्नत अंदर एक खजूर दा दरख्त आता फरमा देगा। ए जनाब राजी ना होया, ए मन्या ही ना, इनू गल ही मेरे आका दी समझ ना आई, ए आंदे सोनिया मैं ते नहीं देवांगा। इधर जनाब सखियां दा बादशाह अबू दहदा, इन्हां नू पता चलिया ए जनाब इस बंदे कोल गए जिंदा एक ही दरख्त खजूर दा, इनू जाके अबू दहदा आंदे ने मेरा फला जगह ते 600 दरख्तां दा एक बाग है, ए सारियां ही खजूर
खजूरा ने, बड़िया वादू खजूर मदीने दिया खजूर ने। अल्लाह दिया बंदिया ये 600 खजूर का बाग तू ले ले, 600 दरखत इस बाग अंदर ने ए तू ले ले। ते ओ जेड़ा फला बाग अंदर एक तेरा खजूर दा दरखत मैनू दे दे। ए जनाब इस गल ते राजी हो गए है, ते ए जनाब अबू दाहदा 600 खजूर दा दरखत दे के एक लैके मेरी नबी दी खिदमत दे अंदर हाजर होए। आके अर्ज कर देने सोने महबूबा तुसा गवाह हो जाओ, ओ मैं 600 खजूर दर दे जेड़ा दरखत जेड़ा फलां बाग 600 खजूर दा मैं इनू दे दिता जे, ए सारे दे के ते एक खरीद लिया जे। सोने महबूबा जेड़ा तुहाडा सहाबी है परेशान सी ओनू ए जेड़ा दरखत दे दो। आका फरमांदे ने कम मिन अज़किन रिदाहिन ले अबे दहदाए विल जन्ना। आका फरमांदे ने अबू दाहदा वास्ते जन्नत अंदर फलदार बड़े ही दरखत ने, ते जनाब आका ने ए दरखत ओनू दे दिता है जेड़ा परेशान सी। ते जनाब अबू दाहदा ने ओदी परेशानी दूर कर दिती, ते एते बस नहीं अबू दाहदा जनाब बाग अंदर आए, बाग दे अंदर दाखल नहीं होए, बारों ही आवाज लगांदे ने ए बड़ी प्यारी रहस भी बनाई है इस बाग दे अंदर, बड़ा प्यारा घर बनाया। ते अबू दाहदा आंदे ने ए उम्मे दाहदा उखरी जी मिन अलहायते फा इन्नी बेतु हो बे नखला तिन फिल जन्ना। उम्मे दाहदा जल्दी इस बाग तू बाहर आ जा, एक जन्नत दी खजूर दे बदले मैं 600 खजूरां दा दरखत अल्लाह नू दे आया ही। उम्मे दाहदा आज दी बीबी नहीं सी, अगर तू माल दे आए ते मैं तेरे कोल नहीं रहना, ए साबरा ते शाकरा बीबी सी। और लोगो जदू बंदा सबर कर दे अल्लाह पाक फरमांदे ने मैं बहुता देना वा, ओए अल्लाह दे राज खर्च करके ते वेख, अल्लाह नू अजमा के ते वेख। अल्लाह नू अगर एक देगा अल्लाह तेनू दस देवेगा। ए जनाब उम्मे दाहदा आंदिया ने ए अबू दाहदा कदर बेहतल बई ए अबू दाहदा तुसा बड़ा ही सौदा नफा मंद कर आए जे। अबू दाहदा ने उस सहाबी दी परेशानी दूर कीती, ते अल्लाह दे प्यारे पैगंबर ने फरमाया अबू दाहदा अल्लाह ने तेरिया आखरत दिया सारिया परेशानियां दूर करके रब ने तैनू जन्नत अता कर दिती हो। इस वास्ते मेरे भाई मेरे बरादर अपने रिश्तेदारां दियां परेशानियां दूर करके ते वेख, जदू तू अपने रिश्तेदारां दियां परेशानियां दूर करेगा रब्बे अकबर दी असमत नू गवाह बना के बात करन लगा। ए जनाब मेरा ईमान है मेरा अकीदा है, और जाके जनाब अज ही असमा के वेख ले अल्लाह तेरे जिंदगी दे सारे दुख भी दूर कर देगा, रब तैनू कबर अंदर भी सुकून अता फरमाएगा, अल्लाह पाक तैनू हशर वाले दिन भी सुकून अता फरमाएगा, ते नबी दे नाल जन्नत अंदर तेरा दाखला भी हो जाएगा। ते इस वास्ते अल्लाह की फरमा रहे ने इन्नल्लाह ला युगज़िरु मा बिकौमिन हत्ता युगज़िरु मा बिअन्फुसिहिम।
दुआ करो अल्लाह पाक दे, अल्लाह पाक मेरी हाजरी तुहाडी तशरीफ आवरी अपने दरबार अंदर मकबूलो मंजूर फरमाए, अल्लाह मेरा बयान करना तुहाडे दोस्त अहबाब दा समात फरमाना अल्लाह अपने दरबार अंदर मकबूलो मंजूर फरमाए। मैं दुखां दे इलाज सब तो पहला याद करके सबक याद करके लै जाओ, भुलिया होया सबक याद कर लो। सब तो पहला दुखां दा इलाज है अल्लाह पाक दे सामने रोना। नंबर दो जनाब नमाज पढ़ो। नंबर तीन सबर करो। नंबर चार नबी पाक ते कसरत नाल दुरूद पढ़ो। नंबर पांच दुआ करो। ते जनाब अगे नंबर छे जनाब अल्लाह दे प्यारे पैगंबर ने जेड़ा फरमान जारी कीता है कि परेशान हालां दियां परेशानियां दूर फरमाओ। जदू किसे दियां परेशानियां तुसां दूर करोगे ते अल्लाह पाक तुहाडियां परेशानियां दूर करेगा। ते अल्लाह दा कुरान यानी जिक्र ए दुखां दा इलाज है। और जेड़ा बंदा इन्हां चीज़ां नू अपने पल्ले बन लेगा, जेड़ा बंदा ए सारियां चीज़ां नू अपना लेगा जनाब इन्हां दे मुताबक चलेगा, लोगो दुखां दा इलाज शराब अंदर नहीं, दुखां दा इलाज जनाब हिरवन अंदर नहीं, दुखां दा इलाज बंद कमरे अंदर गुनाह करन अंदर नहीं, दुखां दा इलाज जनाब अल्लाह दियां नाफरमानी अंदर नहीं। आ जेड़ा मैं तैनू गुलदस्ता जनाब चीचा वचनी दे अंदर आ करके पेश करके जा रहे हैं, इस गुलदस्ते नू अपने दिल दी टेबल ते सजा ले। अल्लाह दी रहमत दे नाल मुसाफर दुआ भी कर रहे हैं कि जिन्ने भी दुख आणगे अल्लाह सारे दुखां तू नजात भी देंगे ते अल्लाह परेशानियां तू महफूज भी फरमानगे। अकूलु कौली हाजा, अस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसालिस।